अरे भाई, सुन रहे हो क्या? अब एजेंट बनाने के लिए एक 100 से ज्यादा नहीं, सिर्फ 9 लाइनें कोड लिखनी होंगी। ये कोई मजाक नहीं, सच है। कॉन्ग ने अपना नया टाइपस्क्रिप्ट एसडीके वोल्कानो ओपन सोर्स कर दिया है। ये एसडीके मल्टी एलएलएम प्रोवाइडर्स और एमसीपी टूल्स को मिलाकर प्रोडक्शन रेडी एआई एजेंट्स बनाने को एकदम आसान बना देता है। समझ रहे हो ना? इसका मतलब है कि जटिल वर्कफ्लो के लिए जो कोड पहले एक 100+ लाइनों का होता था, वो अब सिर्फ 9 लाइनों में सिमट गया है। डेवलपर्स का काम अब बहुत तेजी से और आसानी से हो पाएगा। और क्या चाहिए?